लगाऊंगा इपॉक्सी रेजन से। तो यार इंटीरियर का काम कंप्लीट हो गया। अब इसके बॉर्डर पे लगानी है पीवीसी की टेप। टेप लगाने के लिए मैं यूज करूंगा ग्लू का। तो यार बॉर्डर पे टेप्स हमारी लग चुकी हैं। तो यार फाइनल स्टेप, इसके ऊपर आ जाएगा शीशा। और इस शीशे का नाम क्या है ये आप लोगों ने मुझे कमेंट में बताना है।